किसी ने मुझसे पूछा कि आप कितनी सब्जियां उगा लेते हो अपने छत से, क्या आपकी फैमिली की सारी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो जाती हैं? तो मेरा आंसर है नहीं, सारी तो नहीं हो पाती। लेकिन इस सीज़न में हमने एक बार भी बाहर से पालक नहीं खरीदा, ना ही हरी सरसों खरीदी, मेथी भी नहीं खरीदी और ना ही लेटस खरीदा। घर में जो छोटी मोटी इस सीज़न के हिसाब से नींबू की रिक्वायरमेंट्स होती है वो भी हमारी घर में ही पूरी हो गई। सब्जी वाले से फ्रेंच बीन्स का रेट पूछोगे तो आपको पाव के हिसाब से बताएगा, लेकिन हमको वो भी खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि छत से ही उसकी रिक्वायरमेंट्स भी फुलफिल हो जाती हैं।